तो हेलो भाई, आप सब देख ही सकते हो मैं शमशान घाट में आया था घूमने। तो भाई मैं यहाँ पे एक सीन देखा, यहाँ पे दो लड़की ना कब्र के पास चक्कर लगा रही थी, गोल चक्कर लगा रही थी। तो मैं भाई जस्ट वीडियो शूट कर लिया। फिर आप लोग देख ही सकते हो ये सब गोल चक्कर लगा रहे हैं। पता नहीं भाई इनका कोई फैमिली मर गया होगा शायद, और मैं छुपके से वीडियो बना रहा था। और लेकिन एक बात